डैम बनाने आए हैं। देखिए मैं इनको ऐसे कर रही हूँ। चलो अब चलते हैं उस तरह। चलो मैं यहाँ से वहां तक छलांग मारूंगी। कहाँ जा रही हो? उस तरह। हेलो, चलो हम चलते हैं उस तरफ। उस तरफ में पानी में आते हैं। जंप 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 जंप। पानी में भी जंप कर लो, जाओ। नहीं, इसमें डूब जाते हैं बेबी। नहीं नहीं वर्णिका। अब चलो आप भी मेरे साथ आओ। मैं शूज पहने हुए। हाँ तो शूज उतार के आओ अभी। चल जाओ फटाफट। नहीं नहीं ओहो, नहीं नहीं, अपने शूज उतार के आओ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। नहीं है आ जाओ। यही रहना, यही। डांस करो उसमें, डांस। टिन टिन टाटिन, टिन टिन टाटिन। वही वाला गाना जो भी तुम गा रहे थे, वाला गाना गाओ। जंपिंग जंपिंग। पापा अपने शूज उतार के आओ। पापा अपने शूज उतार के आओ ना। हो गया, मैं जा रहा हूँ। एक और बच्चा। ईसा की आप भी मस्ती करो। नन्नू लंगा मैया यूं सोधा, ये तेरा कन्हैया, ये तेरा कन्हैया। पंगत पे मेरे पकड़े हैं पैया। तंग मुझे कुत्ता। जंपिंग है, मेरा मम्पिंग है। जब नो नो। उधर जाते हुए जब जब मैं उधर। देखो मैं घर बना रही हूँ। उसके लिए हमको बहुत सारी मिट्टी इकट्ठा करनी है। हम बहुत सारा कुछ हम घर बना रहे हैं। क्या बनाया आपने? हिप्पोपोटामस?
बेबी, अब बाय कर दो। नो बाय। बाय करो बेबी। नो